हमारे पास एक नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है, जिंदा तिलिस्मात का जिंट काला खट्टा। आप क्या ये टेस्ट करके बता सकते हैं इसका टेस्ट कैसा लगा? आप बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है, ये विक्स वर्क से बहुत पावरफुल है ये तो विक्स। आप आपके दोस्तों में भी रेकमेंड करेंगे? जरूर, मैं काला खट्टा इसलिए यूज़ करता हूँ कि इसमें हर्बल यूनानी टेस्ट। थैंक यू सर, थैंक यू।